तरीन इंसान है रसूल सल्लाम तो ने फरमाया वो, वो, वो जिसकी जबान, जबान, जबान गंदी होती है और तोराप अलैहिस्सलाम ने शैतान को भी गाली देने से मना किया है ला तसुब्बु शैतान शैतान को गाली ना दो, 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 दो। हाँ अल्लाह ताला से उसके अल्लाह ताला की पना मांगो उसके शर से शर से हमें महफूज फरमा गाली ना तब शैतान को गाली देने की इजाजत नहीं है तो फिर बेटे को भाई को माँ को बाप को किसी मुसलमान को गाली देने की इजाजत ना हो सकती हादी से सही आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ ला तसबुद्धि मुरख को गाली न दो, दो।, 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 दो। के सलाह ये नमाज के लिए जगाता है सही मुस्लिम की हदीस। ला तब्री हवा को गाली ना दो।, दो।, दो, दो कभी तेज हवा आई दरख्त उखड़ गए छत का नुकसान हो गया बुरा वाला नहीं ला तब्री हाँ, अल्लाह ताला से ये दुआ करो अल्लाह इस हवा को हमारे लिए खैर का जरिया बना इस हवा के से हमारी हिफाजत फरमा लेकिन गाली, गाली हवा को भी नहीं, भी नहीं। ला अमवात जो दुनिया से चला गया उसको गाली ना दो उसको बुरा भला न कहो इसलिए कि उसने जो किया वो उस तक पहुंच चुका है उसके रब का मामला है उसके साथ क्या करता है तुम छोड़ दो कदर कीजिए अल्लाह की कसम अपने इस कुरान की और इसकी तालीमात की और इस्लाम और उसकी तालीमात की जिसने इतना पाकिजा दीन दिया कि जिंदा है तो तब भी अपने शर से इसको बचा के रखो जब दुनिया से चला गया खुद करो मौताकुम आपने फरमाया उसको बुरा भला नहीं कहना हाँ उसकी अच्छाइयाँ जिक्र करो जो जुल्म जुछुछु जुछु। जुछ। था छोड़ दो गुनाह था छोड़ दो हाँ उसकी जिक्र ये मौत तो हम सब पे आनी है ना जो ऐसा आज इस जिसकी आदत है उसकी मौत के बाद भी इसके साथ यही मामला होगा। तेरे वसल्लम ने अपने सहाबा के मुतालिक फरमाया था ला तसुबु अस्हाबी, मेरे सहाबा को गाली नहीं देना और जब देखो कोई मेरे सहाबा को बुरा भला कह रहा है तो ये कह दो कि अल्लाह ताला की लानत हो तुम्हारे शर पर अल्लाह की फटकारो लानतुल्लाह अला शर्रे कुछ लोग जमाने और वक्त को गाली देते हैं सल्लल्लाहु नहीं। नहीं। तो है। अलैहि है। अगर आप पे कोई बुरा वक्त आ गया तो उसको बुरा किसने किया अल्लाह ने किया, अल्ला ने किया है। अच्छे हालात आपके आगे अच्छा वक्त आ गया तो वो खुद वक्त में क्या था अल्लाह ने उसको अच्छा कर दिया लात सब्बुअ कभी कभार इंसान बीमार होता है वो मरज को गाली देना शुरू कर देता है आप कभी बुखार आ जाए उस बुखार को भी बुरा बला न कहो इसलिए कि ये गुनाहों की मुआफी और जन्नत में दर्जा की बुलंदी का सबब है अगर बड़े बड़े अमराज में इंसान मुबतला हो उनको बुरा बाला ना कहे रब की तकदीर समझ के इलाज जरूर करे लेकिन सब्रहमल अगर कोई काफिर है और काफिरों का अपना दीन है उनके कुछ मबूद हैं जो मबूद है, हकीकी कभी नहीं हो सकते बुद्ध हैं कुरान है। मजीद ने मना किया सहाब के राम को कि तुम इनके मबूदान बातिला को भी गाली न दो वाला علم उठाओ की आयत नाजिल हुई थी। कुछ ने बुतों को गाली दी थी तो जो चीज गाली की मुस्तक है इस्लाम उसको भी गाली की इजाजत नहीं देता क्यों क्यों अगर एक बुरी चीज़ है ना जाना, जाना, जाना। उसका अगर बुरा तस्करा मैं जबान से कर रहा हूँ तो जब उस बुरे तस्करे से मेरी लिथड़ गई मेरी जबान तो गंदी हो गई ना इस्लाम पाकिजा दिन है वो चाहता है कि तुम बुराई का तस्करा भी इस तरह न करो कि तुम्हारी जबान गंदी हो जाए अल्लाह करीम हमें अपनी जबान की हिफाजत नसीब फरमाए आखिर उदावान